अस्सलाम वालेकुम दोस्त लोग। भाई साहब, ये इसका नाम पत्थर अजवाइन बोलते हैं। तमिल में कर्पूरवल्ली, हिंदी में पत्थर अजवाइन, मलयालम से इसका नाम पनिकूर्कन, ऐसे डिफरेंट नेम है। इंग्लिश में इंडियन बोरेज ऐसे भी बोलते हैं। ये बहुत अच्छा है, मतलब सर्दी बुखार इसके लिए बहुत अच्छा है। देखो ये बहुत सॉफ्ट है, ये है ना, जैसे स्पॉन्ज है ये, ऐसा ये देखो, ऐसा बहुत सॉफ्ट है जैसे स्पॉन्ज है। ये पानी में डाल के, सफाई करके पानी में डाल के 10-15 मिनट आप बॉईल करके फिर सिर्फ ओनली वो पानी पिएगा तो बहुत अच्छा लगेगा आपको। ये फ्लू कम कोल्ड के लिए बहुत अच्छा ट्रीटमेंट है। सफाई करके डायरेक्ट भी पी सकते हैं, डायरेक्ट खा के गर्म पानी पिएगा तो भी फ़ायदा मिल जाएगा। कॉफ, कोल्ड एंड फ्लू, ये सीजनल इन्फेक्शन के लिए बहुत अच्छा है।